मॉर्निंग बच्चे बच्चे आज आप एक्सरसाइज 2.5 करने जा रहे हैं। पिछले लैक्चर में आप 2.4 कंप्लीट कर ली सी। सो बेटा सब तो पहले आप 2.5 के फर्स्ट टर्म की स्टेटमेंट देखते हैं। स्टेटमेंट है विच इज़ ग्रेटर। बेटा तुम्हें दो नंबर दिते हैं, उन्होंने पूछा ग्रेटर कड़ा। फर्स्ट टर्म का फर्स्ट पार्ट देखो 0.5 और 0.05। बेटा इन्होंने दोवों चो पूछ रहा है कि इन्हों व्डा कड़ा वा, यानी कि इन्होंने दोवों चो ग्रेटर कड़ा वा। वो सब तो पहले आप दोवों का पॉइंट हटा देंगे। सब तो पहला 0.5 है बेटा, पॉइंट हटाया तो नीचे की आ गया 10, क्योंकि जिन्ने पॉइंट तो बाद डिजिट होंगे उन्नी वन जीरो लग जाती है। हम पॉइंट तो बाद कि डिजिट है एक, सो वन देना एक जीरो लग जूगी, सो 5/10 आ गया। दूसरा नंबर है बेटा 0.05, इतों पॉइंट हटाओ, पॉइंट तो बाद बेटा कि डिजिट है 2, सो वन देना 2 0, यानी कि 100 आ जूगा, 5/100। हूँ बेटा आप दसना वा कि इन्होंने दोवों चो 5/10 तो 5/100 चो ਕਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਵੱਡਾ ਵਾ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਸੇਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ 10 ਅਤੇ 100 ਦਾ ਐਲਸੀਅਮ ਲੈ ਲਈਏ। ਸੋ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਜੂਗਾ 100, ਠੀਕ ਹੈ। 10 ਮਲਟੀਪਲਾਈ 10 ਕੀ ਆਜੂਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 100 ਐਲਸੀਅਮ ਆ ਗਿਆ ਬੇਟਾ। ਹੁਣ ਐਲਸੀਅਮ 100 ਆ ਗਿਆ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ 100 ਬਣਿਆ ਪਿਆ, ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ 100 ਬਣਾਉਣਾ ਨਾ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣੂਗਾ ਬੇਟਾ, 5 ਨੂੰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਨੀਚੇ 10 ਨੂੰ, 5 ਨੂੰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਨੀਚੇ 10 ਨੂੰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਤਾ, ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ 50/100। ਆਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ 5/100 ਹੈਗਾ ਇਹ। ਹੁਣ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਸੇਮ ਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ 2.1 ਅਤੇ 2 ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸੇਮ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਮ ਆ। 100 ਅਤੇ 100 ਸੇਮ ਆ, ਉੱਪਰ ਕੀ ਆ 50 ਅਤੇ 5। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਉੱਪਰ ਨਿਊਮੀਨੇਟਰ 'ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਬੇਟਾ, 50। ਸੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਹੀ ਟਰਮ ਕੀ ਹੋਊਗੀ, ਵੱਡੀ ਹੋਊਗੀ 50/100। 50/100 ਕਿਹ ਤੋਂ ਬਣੀ ਬੇਟਾ 5/10 ਤੋਂ, ਅਤੇ 5/10 ਕਿਹ ਤੋਂ ਬਣੇ 0.5 ਤੋਂ। ਇਟ ਮੀਨਸ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ 0.5 ਗ੍ਰੇਟਰ ਆ ਗਿਆ 0.05 ਤੋਂ। ਸੋ ਲਿਖ ਦਿਓ 0.5 ਇਜ਼ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 0.05। ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਫਸਟ ਟਰਮ ਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, 0.7 ਔਰ 0.05। ਫਿਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹਟਾਓ, ਕੀ ਆ ਗਿਆ 7/10, ਇੱਥੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ 5/10। ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਸੇਮ ਆ, ਐਲਸੀਅਮ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਲਰੇਡੀ ਸੇਮ ਆ। ਸੋ ਹੁਣ 7 ਅਤੇ 5  'ਚ ਬੇਟਾ ਕਿਹੜਾ ਗ੍ਰੇਟਰ ਹੋਊਗਾ, 7। ਸੋ 7/10 ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 5/10, ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ। ਸੋ 7/10 ਬਣਿਆ ਕਿਹ ਤੋਂ 0.7 ਤੋਂ, ਇਟ ਮੀਨਸ 0.7 ਇਜ਼ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 0.5। ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਥਰਡ ਸਮ ਵੱਲ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਿੰਪਲ 7 ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਇੱਕ 0.7 ਦਿੱਤਾ। 7 ਸਿੰਪਲ ਆਪਾਂ 7/1 ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਆਹ 0.7 ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਹਟਾ ਕੇ ਲਿਖ ਲਿਆ 7/10। ਹੁਣ ਬੇਟਾ 1 ਅਤੇ 10 ਦਾ ਐਲਸੀਅਮ ਲਵਾਂਗੇ, 10 ਆਊਗਾ, ਆਪਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੀਚੇ 10 ਬਣਾ ਦੇਣਾ। ਸੋ ਇੱਥੇ 7 ਨਾਲ ਉੱਪਰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨੀਚੇ 1 ਨੂੰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ। 7 ਨੂੰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਨੀਚੇ 1 ਨੂੰ ਵੀ 10 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਕੀ ਆ ਗਿਆ 70/10। 7/1 ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਹੁਣ 70/10। ਆਹ ਬੇਟਾ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ 7/10 ਅਤੇ 7/10। ਹੁਣ 10/10 ਸੇਮ ਨੀਚੇ, ਸੋ ਬੇਟਾ 70 ਅਤੇ 7 ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਹੋਊਗਾ, 7 ਉਹ 70। ਸੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਗਿਆ 70/10 ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 7/10। ਇਟ ਮੀਨਸ 70/10 ਬਣਿਆ ਕਿਹ ਤੋਂ ਹੀ ਬੇਟਾ 7 ਤੋਂ, ਇਟ ਮੀਨਸ 7 ਇਜ਼ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 0.7। ਹੁਣ ਬੇਟਾ 3 ਪਾਰਟ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲਏ, 3 ਪਾਰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਮਵਰਕ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕਰਨੇ ਆ। ਦੇਖ ਲਓ ਕੀ ਆ ਸਟੇਟਮੈਂਟ, ਕੀ ਆ 1.37 ਔਰ 1.49। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਗ੍ਰੇਟਰ ਕਿਹੜਾ, 2.03 ਐਂਡ 2.30, 0.8 ਐਂਡ 0.88। ਬੇਟਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਮਵਰਕ ਲਈ ਤਿੰਨੇ ਸਮ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕਰਨੇ। ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੈਕਿੰਡ ਸਮ ਵੱਲ। ਸੈਕਿੰਡ ਸਮ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਜ਼ ਰੂਪੀਜ਼ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਡੈਸੀਮਲ। ਬੇਟਾ ਨੀਚੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਪਾਰਟ ਦਿੱਤਿਆ, ਜੋ ਕਿ ਟਰਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੂਪੀਸ 'ਚ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਕੀ ਆ 7 ਪੈਸੇ, ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ 7 ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਰੂਪੀਸ 'ਚ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਆਹ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਬੇਟਾ 1 ਰੂਪੀ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, 100 ਪੈਸੇ ਦੇ, ਠੀਕ ਆ। ਸੋ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ 100 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਹੁਣ 7 ਪੈਸੇ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਰੂਪੀਸ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਕਰ ਦਾਂਗੇ 100 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। 7/100 ਆ ਗਿਆ ਰੂਪੀਸ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਨੀਚੇ 2 0 ਸਾ, ਸੋ 2 ਡਿਜਿਟ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲਾ ਦੇਣਾ ਡੈਸੀਮਲ, 7 ਛੱਡਣਾ, 7 ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1 ਡਿਜਿਟ ਹੋਰ ਛੱਡਣਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ 0 ਲਾ ਦੇਣੀ ਆ, ਦੈਨ ਪੁਆਇੰਟ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ 0 ਲਾ ਦੇਣਾ, ਠੀਕ ਆ। ਸੋ ਕੀ ਆ ਗਿਆ 0.07 ਰੂਪੀਸ। ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ ਕੀ ਆ, 7 ਰੂਪੀਜ਼ 7 ਪੈਸੇ। ਰੂਪੀਸ ਨੂੰ ਤਾਂ ਛੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋੜ ਕੇ ਲੈ ਲਓ, 7 ਰੂਪੀਸ ਪਲੱਸ 7 ਪੈਸੇ, 7 ਰੂਪੀਸ ਪਲੱਸ 7 ਪੈਸੇ, ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਕਰਕੇ ਲੈ ਲਏ ਪਲੱਸ ਦਾ ਸਾਈਨ ਪਾ ਕੇ। ਹੁਣ ਰੂਪੀਸ 'ਚ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੂਪੀਸ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ, ਸੋ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਵਾ। 7 ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ 100 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ, 100 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਤਾ,
दो जीरो पावा दो डिजिट छड़ के पढ़ लाँगे, पर उपर अपने को डिजिट आ सैवन, एक सैवन पावे दूजा डिजिट कह ला लेंगे जीरो, नाल के ला लेंगे जीरो, जीरो सैवन पॉइंट तो नाल जीरो पाता। सो इन दोनों प्लस कर दें कि आजूगा सैवन में जो ऐड करा आप सैवन जीरो पॉइंट इदा कर लो, जीरो पॉइंट जीरो सैवन आप ऐड करना वा सैवन च, इतने लिखा सैवन। सो सैवन के नीचे पॉइंट पा के दो जीरो अपने को लिख लो, जीरो च सैवन बेटा ऐड किए सैवन, जीरो जीरो ऐड किया जीरो, पॉइंट सैवन जीरो ऐड किया सैवन की आ गया सैवन पॉइंट जीरो सैवन रूपीज आ गया। ठीक है बेटा, थर्ड पार्ट वाल मूव करते हैं आप, बेटे थर्ड पार्ट आ सैवनटी सैवन रूपीज तो सैवनटी सैवन पैसे आप ब्रेक कर लाँगे, सैवनटी सैवन रूपीज वक्रे ले लाँगे प्लस पा के सैवनटी सैवन पैसे बाद रूपीज से आ पहला है इन कुछ नहीं करना आप पैसे नू चेंज करना, सैवनटी सैवन में कहना डिवाइड करा पैसे तो रूपीज करनी हंड्रेड ना हंड्रेड ना डिवाइड कर देंगे। हम दो जीरो सा दो डेढ़ छड़ के पॉइंट ला दो, सैवन तो सैवन छड़ के पॉइंट लाता। ठीक है पॉइंट तो ना लगे कि ला देना जीरो की है जीरो पॉइंट सैवन सैवन। हम इन बेटा इन ऐड कर दौ सैवनटी सैवन के, सैवनटी सैवन तो बाद पॉइंट पा के जीरो अपने को ला लियो क्योंकि वो दूजी टर्म अपने को पॉइंट आ जा वो ले लो जीरो पॉइंट सैवन सैवन। एक गल याद रख पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए, जीरो से सैवन ऐड किया सैवन, जीरो सैवन ऐड किया सैवन, पॉइंट सैवन से जीरो ऐड किया सैवन आ सैवन, सैवनटी सैवन पॉइंट सैवन सैवन रूपीस आ गया। ठीक है बेटा, हम बेटा अगर दो पार्ट ताे होमवर्क लिए फिफ्टी पैसे तुम चेंज करना हंड्रेड ना डिवाइड करके, तो टू थर्टी फाइव पैसे भी तुम रूपीस चेंज कर देना वा हंड्रेड ना डिवाइड करके। हूँ बेटा आप अगे वादे हैं थर्ड साम वाल, थर्ड साम के फस्ट पार्ट की स्टेटमेंट देखो, एक्सप्रैस फाइव सेंटीमीटर इन मीटर एंड किलोमीटर। बेटा फाइव सेंटीमीटर आप मीटर च शो करना वा तो किलोमीटर शो करना। हम एक गल तुम जानते होना बेटा वन मीटर कहते बराबर होंगे अपने को हंड्रेड सेंटीमीटर के, सो जो भी आप सेंटीमीटर मीटर से डिवाइड करा तो की करा हंड्रेड ना डिवाइड कर देंगे जिदा आप पैसे बच्चे किया। सो फाइव सेंटीमीटर पहले आप मीटर से चेंज करना वा, सो फाइव में कहना डिवाइड कर देना हंड्रेड ना पा देना मीटर से। हम बेटा टू जीरो सा टू डिजिट छड़ के पॉइंट ला दो, इको डिजिट आ फाइव एक अपने को कि ला देनी फिर जीरो फिर पॉइंट ला देना फाइव जीरो पॉइंट। ठीक है बेटा की आंसर आजगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव मीटर। हूँ बेटा आप करना फाइव सेंटीमीटर किलोमीटर से चेंज कर, हूँ बेटा फाइव सेंटीमीटर आप किलोमीटर से चेंज कर देना, वन किलोमीटर कहते बराबर होंगे बेटा वन लैक सेंटीमीटर के। ठीक है आ वेख लियो वंस टेंस हंड्रड थाउजेंड टेन थाउजेंड लैक वन लैक सेंटीमीटर के ईक्वल होंगे। सो आप करा वन लैक सेंटीमीटर डिवाइड कर देंगे फाइव में, हूँ पांच जीरो आ बेटा पांच डिजिट छड़ के पॉइंट लाने पर अपने को इको फाइव आ, सो अपने को इको फाइव आ चार जीरो आप ला देंगे नाल, सो किन्ने डिजिट हो गए वन टू थ्री फोर फाइव, फाइव डिजिट छड़ के आप पॉइंट ला देना फिर अगे जीरो ला देना। ठीक है बेटा, हूँ बेटा एक पार्ट एक सम ताे लिए अगे ताे होमवर्क लिए की कर देना थर्टी फाइव मिलीमीटर कैच चेंज कर देना सेंटीमीटर मीटर तो किलोमीटर। एक गल याद रखियो वन सेंटीमीटर हों अपने को टेन मिलीमीटर। ठीक है बेटा उन्होंने चेंज कर लियो। हूँ बेटा आप अगे करते हैं फोर्थ सम स्टेटमेंट देखते हैं, सब तो पहला एक्सप्रैस इन के जी यानी कि एक्सप्रैस इन किलोग्राम्स। सो बेटा नीचे अपना क्वानटिटियाँ ग्राम से दीतियाँ आप किलोग्राम से चेंज करनी है, तो ही जानते जे वन के जी कहते बराबर होंगे वा वन थाउजेंड ग्राम देना। सो आप हम की करा जो ग्राम तो के जी कन्वर्ट करना वन थाउजेंड ना डिवाइड करा जिदा आप पिछले दो समा च किया। ठीक है जिदा पैसे तो आप सेंटीमीटर वाले भी किया, हम फस्ट पार्ट की आ टू हंड्रड ग्राम बेटा टू हंड्रड ग्राम किलोग्राम से चेंज करना की करा आप थाउजेंड ना डिवाइड कर देंगे टू हंड्रड न थाउजेंड ना डिवाइड किया। ठीक है बेटा हूँ देखो आ टू जीरो से ना आ टू जीरो से गई हैं। ठीक है हूँ की आ गया नीचे वन टे इको जीरो रह गई ना, सो एक डिजिट छड़ के पॉइंट ला देना टू छड़ के पॉइंट ला दा की आ गया जीरो पॉइंट टू के जी आ गया। अगे की बेटा थ्री फोर सैवन जीरो ग्राम। ठीक है आप कर देना इन भी थाउजेंड ना डिवाइड कर देना बेटा किनिया जीरो सा वन टू थ्री थ्री जीरो छड़ के पॉइंट ला दो वन टू थ्री थ्री जीरो छड़ के फोर तक बन दिया थ्री जीरो इतने पॉइंट ला दो थ्री पॉइंट फोर सैवन जीरो के जी। थर्ड पार्ट देखो बेटा फोर के जी एट ग्राम, इन्हें सब तो पहला ब्रेक कर लो फोर के जी प्लस एट ग्राम वक्रा वक्रा करके लो फोर के जी तो पहले ही है इन्हें तो आप चेंज नहीं करना एट ग्राम में चेंज करना एट के नीचे क्या आजगा फिर थाउजेंड। हूँ की आ थ्री डिजिट छड़ के पॉइंट लाना एक एट है वा दो डिजिट नहीं है अपने को दो जीरो ला लो एट टू जीरो सा अपने को लाते हैं। ठीक है की बन जाना फिर जीरो पॉइंट जीरो जीरो एट क्योंकि आप तीन डिजिट छड़ के पॉइंट लाने करके। ठीक है बेटा हम इनू ऐड कर दे फोर न फोर दे मगर इतने पॉइंट तो बाद किन्ने डिजिट आ तीन ना फोर दे मगर पॉइंट तो बाद तीन जीरो अपने को ला लो प्लस करने
सो 0.008 दूजी टर्म इनू ऐड कर दो, 0.08 ऐड किया था 8, 0.004 किया था 4, ये आ गया 4.008 kg आ गया। ठीक है बेटा, हुण बेटा इनू अपनी फिर नोटबुक ते नोट डाउन कर लियो, जिहड़े तुहाड़े विच होमवर्क वाले सम सी ओह वी आप सोल्व कर लियो। ओके बच्चे।